आज मैं आप सबके लिए एक ऐसी ट्रिक लेकर आया हूँ जिससे आप अपने मोबाइल का जैक फ्री में ठीक कर सकते हैं। मैं नहीं मानता। बिना किसी पैसे के और बिना किसी दुकान पे जाए हुए। बस चल झूठा। आपको एक ट्रिक फॉलो करनी है जो मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। ये देखिए हमारा चार्जिंग, ये देखिए मोबाइल में कोई भी हलचल नहीं हो रही है, ना हमारा मोबाइल चार्ज हो रहा है। बस आपको एक ट्रिक बता दो, ट्रिक फॉलो करिएगा, आपकी मोबाइल सही हो जाएगा। आपको लाइव प्रूफ करके दिखा रहा हूँ। मोबाइल आपको यहाँ रख के दिखा रहे हैं। बस खाली आपको इस मंदिर के सामने आपको हाथ जोड़ के विनती करनी है, भगवान मेरे मोबाइल का चार्जिंग पिन कर दो, चार्ज हो जाए ये मेरी मोबाइल बस। ये देखिए हमारी मोबाइल चार्ज होने लगी है, आपको लाइव प्रूफ करके दिखा रहे हैं। हमारी मोबाइल के सामने। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।